जय हिंद एवरीवन, दिस इज़ वर्षा दुबे। आई वेलकम यू ऑल इन माय सोशल साइंस क्लास। आज की इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे सिविक्स का, पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर सेकंड। यहाँ पे चैप्टर वन लिखा हुआ है, दिस इज़ एन एरर। व्हाट इज़ डेमोक्रेसी एंड व्हाई डेमोक्रेसी। आज इसका इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे और फीचर्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो लेक्चर में। लेकिन आप ये चैप्टर पढ़ क्यों रहे हैं, ये भी आपके लिए जानना ज़रूरी है। क्या इम्पॉर्टेंट है, इम्पॉर्टेंस है इस चैप्टर को पढ़ने से आपको क्या मिलेगा? इन दिस चैप्टर स्टूडेंट यू विल गेट एन आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी एंड इट्स फीचर्स। आफ्टर गोइंग थ्रू दिस चैप्टर यू विल बी एबल टू फाइंड द डिफरेंसेस बिटवीन अ डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एंड नॉन डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। जब आप इस चैप्टर को पढ़ोगे तो आपको डेमोक्रेसी क्या है, उसकी फीचर्स, उसकी विशेषताएँ क्या हैं, कैसे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से अलग है, ये सब आप जानेंगे। और इसको हम पढ़ क्यों रहे हैं? एज डेमोक्रेसी इज़ द मोस्ट पॉपुलर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इन द वर्ल्ड टुडे एंड इट इज़ एक्सपेंडिंग मैक्सिमम कंट्रीज। आज की डेट में डेमोक्रेसी सबसे पॉपुलर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है और दुनिया के सभी देशों में लगभग इसकी डिमांड भी हो रही है। जहाँ नहीं है वहाँ भी ये एक्सपेंड करती जा रही है, बढ़ती जा रही है। तो इसीलिए हम डेमोक्रेसी के बारे में आज डिस्कस कर रहे हैं। Through this chapter, you will be able to know what is democracy, why democracy, what makes it better than the other forms of government. So, to understand these concepts, let's start the chapter. और इस chapter की शुरुआत करते हैं हम definition से, है ना? Democracy क्या है, इसकी definition से। This is a form, यहाँ spelling error है, it should be FORM. This is a form of government in which rulers are elected by people. It means that the form of government in which people have right to elect their rulers is known as democracy. Yani shasan ka wo roop jisme janta ko khud apni sarkar chune jane ka adhikar ho. Aisi form of government ko hum democratic form of government kehte hain. Democracy is a form of government in which the rulers are elected by the people. One chief factor common to all democracies is that the government is chosen by the people. Har democratic country mein ek factor ye common hai, baaki cheeze inki thodi alag ho sakti hain, lekin main jo democracy hai kya ki rulers should be chosen by the people. The people have right to choose their rulers. Ye common factor hai. This definition separates democracy from other forms of government that are clearly non-democratic. यही परिभाषा, यही definition democracy को non-democracy से बिल्कुल अलग करती है। From the non-democratic government, take the example of Myanmar, where rulers were not elected by the people. अगर हम non-democratic country की बात करें तो Myanmar का example आपके सामने है, जहाँ पे rulers जो है वो कौन होता है, वो जनता के द्वारा नहीं चुना जाता। Those who were in charge of the army of the country took over as rulers and people had no say in decision. Yani Myanmar mein kya hota tha, jo army ka jo chief hota tha wahi as a ruler sari cheeze wahan pe conduct karata tha, wahi ek tarike se ruler hota tha, theek hai? Aur people ko, logon ko, citizens ko koi right nahi tha ki uski baaton ko wo na mane ya usse cross question kar le, theek hai? The army ruler of Myanmar are not elected by people. This also applies to monarchy. Monarchical government ki kahin na kahin aapko nahi lagta ki isme ek jhalak aa rahi hai. Isi tarike se agar hum Chile ki baat kare to dictator like Pinochet are not elected by the people. Pinochet bhi wahi hal tha. Aapki book mein ye sari kuch detail mein diye hue hain, aap dekh lijiyega. Pinochet bhi kya tha, logon ke dwara chuna hua nahi tha, theek hai? To ye to baat ho gayi definitions ki. Now let's start to discuss about the features of democracy. क्या विशेषताएँ हैं, क्या characteristics हैं democracy की? यहाँ एक बात मैं कहना चाहूँगी, that the above simple definition of democracy give rise to various questions. Questions like, ये जो मैंने बात की simple definition की, बात की democracy की, तो ये कुछ question को जन्म देती है। क्या, who are the ruler in this definition? इसमें जो हम रूलर की बात करते हैं कि रूलर शुड बी चूजन बाय द पीपल, तो वो रूलर कौन होगा? व्हाट काइंड ऑफ इलेक्शन कंस्टिट्यूट्स अ डेमोक्रेटिक इलेक्शन? कैसा
इलेक्शन किस तरीके से चुनाव कराया जाएगा, हु आर द पीपल हु कैन इलेक्ट द रूलर्स, साथ में वो लोग कौन होंगे जिनको अपने रूलर्स को चुनने का राइट होगा, वो सिटीजन्स कैसे होंगे, फाइनली व्हाट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इज अ डेमोक्रेसी, और साथ में फाइनली हम ये भी देखेंगे कि डेमोक्रेसी किस तरीके की सरकार है। तो स्टार्ट करते हैं। मेजर डिसीजंस बाय इलेक्टेड लीडर्स, फ्री एंड फेयर इलेक्टोरल कॉम्पिटिशन। चलिए हम पहले से स्टार्ट करते हैं मेजर डिसीजंस बाय इलेक्टेड लीडर्स। सम कंट्रीज लाइक पाकिस्तान डू नॉट फॉलो दिस रूल। पाकिस्तान में इस रूल को बिल्कुल फॉलो नहीं किया जाता। मेजर डिसीजन बाय इलेक्टेड लीडर्स यानी लोगों के द्वारा जो नेता चुने जाते हैं देश के लिए इम्पॉर्टेंट डिसीजन वही लेंगे, लेकिन क्या पाकिस्तान में ऐसा है? इन पाकिस्तान जनरल परवेज मुशर्रफ लीड अ मिलिट्री कूप इन अक्टूबर 1999। अगर आपको मैं एग्जांपल के थ्रू समझाऊं तो पाकिस्तान का एग्जांपल है कि जनरल परवेज मुशर्रफ जो वहाँ के आर्मी के चीफ थे उन्होंने क्या किया 1999 में यानी 1999 में मिलिट्री कूप किया। आप देखिए मिलिट्री कूप क्या होता है, मिलिट्री कूप का मतलब होता है तख्ता पलट कर देना, यानी इट मीन्स द फोर्सेबल रिमूवल ऑफ एन एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट फ्रॉम पावर थ्रू वायलेंट मीन्स, यानी वायलेंट होकर के ताकत का इस्तेमाल करके जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट है, जो सरकार अस्तित्व में है, उसको रिमूव करना और खुद ऑक्यूपाई कर लेना उसकी जगह को, इसको बोलते हैं मिलिट्री कूप। ठीक है, तो वहाँ पे पाकिस्तान में ऐसा ही हुआ 1999 में अंडर द लीडरशिप ऑफ जनरल परवेज मुशर्रफ। He overthrew the democratically elected government and went on to become the president of the country. उसने क्या किया, जो डेमोक्रेटिकली जो गवर्नमेंट चूज़ की गई थी लोगों के द्वारा उसको हटा दिया, उसको रिमूव कर दिया और खुद वहाँ का प्रेसिडेंट बन गया। In 2002, he also held a referendum in the country. देखिए referendum का मतलब होता है जनमत संग्रह कराना, यानी लोगों का opinion लेना। ठीक है, तो उसने ये 2002 में वहाँ कराया रेफरेंडम दैट ग्रांटेड हिम 5 ईयर एक्सटेंशन, जिसका परिणाम क्या हुआ, उसको 5 साल और कंटिन्यू करने का मौका मिल गया। मीनवाइल आफ्टर पासिंग ऑफ दिस लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर इलेक्शंस वेयर हेल्ड टू द नेशन एंड प्रोविंशियल असेंबलीज एंड इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स वेयर ग्रांटेड सम पावर बट द फाइनल पावर रेस्टेड विद मिलिट्री ऑफिसर्स जनरल परवेज मुशर्रफ हिमसेल्फ। हालांकि वहाँ पे लीगल फ्रेमवर्क हुआ, ठीक है, चीज़ें जो थी वो नेशनल प्रोविंशियल असेंबली के हाथ में थोड़ी पार आई, उनके रिप्रेजेंटेटिव्स के हाथ में, लेकिन फिर भी शासन का जो मेन पार था, जो फाइनल पार था, वो किसके हाथ में था, अभी भी मिलिट्री ऑफिसर जनरल परवेज मुशर्रफ के हाथ में था। आज भी पाकिस्तान में क्या हाल है, पाकिस्तान में कहने को डेमोक्रेसी है लेकिन सरकार जो है वो सेना के हाथों की कठपुतली है। सेना जिसको चाहती है गद्दी पर बिठाती है, जब चाहती है ओवरथ्रो कर देती है। हेंस वी कैन कंक्लूड इट वाज नॉट अ डेमोक्रेटिक कंट्री। पाकिस्तान अपने आप को डेमोक्रेटिक कहता ज़रूर है लेकिन वहाँ पर डेमोक्रेसी है नहीं एक्चुअली। द सेम थिंग्स हैपन इन मेनी डिक्टेटरशिप। म्यांमार की बात की थी मैंने, चेरे की बात की थी, तो ऐसा ही और भी बहुत सारे डिक्टेटरशिप वाले देशों में हो रहा था। दस वी कैन कंक्लूड दैट इन अ डेमोक्रेसी द फाइनल डिसीजन मेकिंग पावर ऑफ मेकिंग पावर मस्ट रेस्ट विद दोज इलेक्टेड बाय द पीपल। इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि डिसीजन मेकिंग प्रोसेस जो होगा फाइनली किसके हाथ में होगा, उसका पावर वो लोग जो कि जनता के द्वारा चुने गए हैं। सेकंड है फ्री एंड फेयर इलेक्टोरल कंपटीशन। देखिए फ्री एंड फेयर इलेक्टोरल कंपटीशन इन चाइना इलेक्शंस आर हेल्ड आफ्टर एवरी 5 ईयर्स फॉर इलेक्टिंग द कंट्रीज पार्लियामेंट कॉल्ड, पार्लियामेंट को वहाँ के क्या कहते हैं, नेशनल पीपल्स कांग्रेस। चाइना में हर 5 साल के बाद इलेक्शन होता है और वहाँ की जो पार्लियामेंट है नेशनल पीपल्स कांग्रेस, उसको चुना जाता है। Before contesting election, a candidate needs the approval of Chinese Communist Party. अब देखिए election हो रहा है ना, लेकिन election होने के पहले जो candidate खड़ा होता है इस election में, उसको किसका approval लेना पड़ता है, किसकी सहमति लेनी पड़ती है,
चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है, जो साम्यवादी पार्टी है उसकी, द गवर्नमेंट इज़ ऑलवेज फॉर्म्ड बाय द कम्युनिस्ट पार्टी। हमेशा वहाँ पे जो सरकार है वो कम्युनिस्टों की होती है, साम्यवादियों के द्वारा चुनी जाती है, ठीक है। द गवर्नमेंट इज़ ऑलवेज फॉर्म्ड बाय द कम्युनिस्ट पार्टी एंड अल्टरनेटिवली सीन्स इट्स इंडिपेंडेंस इन 1930, मैक्सिको होल्ड्स इलेक्शंस आफ्टर एवरी 6 ईयर्स टू इलेक्ट इट्स रिप्रेजेंटेटिव्स, सॉरी इट्स प्रेसिडेंट। But until 2000, every election was won by a party called PRI, यानी Institutional Revolutionary Party। मैक्सिको की अगर हम बात करते हैं, मैक्सिको में भी 1930 तक क्या था कि हर 6 साल के बाद वहाँ पे इलेक्शन होता था, लेकिन और प्रेसिडेंट चुना जाता था, लेकिन 2000 से लेकर तक क्या था, एवरी इलेक्शन वॉज वोन बाई अ पार्टी PRI, यानी इंस्टीट्यूशनल रेवोल्यूशनरी पार्टी। मैक्सिको में भी कहने को तो इलेक्शन था, लेकिन वो इलेक्शन एक ही पार्टी के हाथ में था, है ना, किसके, PRI के। शुड वी कंसिडर द इलेक्शंस डिस्क्राइब्ड अबव एज एग्जांपल ऑफ पीपल इलेक्टिंग देयर रूलर्स। आपको क्या लगता है मैक्सिको का और पाकिस्तान का एग्जांपल देख करके कि ये कहीं ना कहीं बात करते हैं लोगों को, जो हमने कहा कि फ्री और फेयर इलेक्शन कॉम्पिटिशन है, तो उसकी बात कहीं होती है क्या? नहीं होती है, ठीक है। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि फ्री और फेयर इलेक्शन की तो यहाँ कहीं बात ही नहीं है। फिर वन पर्सन वन वोट वन वैल्यू, यानी रूल ऑफ लॉ की बात की जाती है, ठीक है। रूल ऑफ लॉ एंड रिस्पेक्ट फॉर अदर्स, पहले हम समझते हैं वन पर्सन वन वोट। इसमें क्या है, द डेमोक्रेसी इज बेस्ड ऑन अ फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ पॉलिटिकल इक्वालिटी। देखिए, डेमोक्रेसी का फंडामेंटल प्रिंसिपल क्या है, बेसिक प्रिंसिपल, सिद्धांत क्या है, ये इक्वालिटी की बात करता है। हाउएवर देयर आर मेनी इंस्टेंसेस ऑफ डिनायल ऑफ द इक्वल राइट टू वोट। अंटिल 2015 इन सऊदी अरेबिया विमेन डिडंट हैव द राइट टू वोट। इक्वालिटी की बात तो डेमोक्रेसी करता है, लेकिन ऐसे बहुत सारे इंस्टेंसेस हैं, एग्जांपल्स हैं, जो ये दिखाते हैं कि कैसे इक्वालिटी ऑफ राइट को डिनाई, यानी जो वोटिंग का जो राइट है इक्वालिटी का, उसको कैसे उसका उल्लंघन हो रहा है। 2015 तक सऊदी अरेबिया में क्या था, विमेन डिडंट हैव राइट टू वोट, औरतों को अधिकार था ही नहीं 2015 तक वोट करने का सऊदी अरेबिया में। एस्टोनिया में क्या था, Estonia has made its citizenship rules in such a way that people belonging to the Russian minority found it difficult to get the right to vote. Estonia में क्या था, ऐसा उन्होंने अपना structure बना लिया था कि वो लोग जो कि Russian minority के नहीं थे, जो Russian minority के थे, उनको वोट देने का अधिकार ही नहीं था। फिजी की बात करते हैं, तो फिजी भी कहता है, इन फिजी द इलेक्टोरल सिस्टम इज सच दैट द वोट ऑफ एन इंडिजीनियस फिजी हैज़ मोर वैल्यू देन दैट ऑफ एन फिजियन। इंडिजीनियस फिजी, यहाँ यानी वहाँ के जो प्रॉपर रहने वाले जो फिजी थे, फिजियन थे, उनके कंपेरिजन में इंडियन फिजियन जो यहाँ से गए थे कॉलोनाइजेशन के समय वहाँ पे व्यापार के लिए, अंग्रेज जो उनको अपने साथ ले गए थे, तो वो वहीं के होके रह गए, उनको इंडियन फिजियन बोलते हैं। तो इंडिजीनियस फिजीज के कंपेरिजन में इंडियन फिजियंस को वोटिंग राइट नहीं मिला था, ठीक है, उनकी वैल्यू नहीं थी। डेफिनेटली नॉट अ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। अब इस तरीके से आप कह सकते हैं कि क्या फिजी में, एस्टोनिया में, या फिर हमने बात की थी सऊदी अरेबिया की, वहाँ पे प्रॉपर डेमोक्रेसी है? नहीं, क्योंकि इक्वलिटी नहीं है। द फीचर्स ऑफ डेमोक्रेसी दिस हाईलाइट्स is that in a democracy each adult citizen must have one vote and in turn each vote must have one value। इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये फीचर क्या बताता है, वन पर्सन वन वोट की बात करता है, है ना। इन अदर वर्ड्स वी कैन से दैट डेमोक्रेसी मस्ट बी बेस्ड ऑन फ्री एंड फेयर इलेक्शन। द फाइनल डिसीजन Making power must be in the hands of who are chosen by the people and as well as without any kind of discrimination all adults should have the right to vote। बिना किसी discrimination के सबको, चाहे वो ladies हों, gents हों, जो भी हों, सबको equal voting right मिलना चाहिए।
यहाँ पे एक बात आती है, देर इज़ अ टर्म यूज फॉर दिस दैट इज़ यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी। यहाँ पे मैं आपको फिर से, हालांकि आप एट्थ में पढ़ चुके हो, क्या होता है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, वयस्क मताधिकार, यानी एनी पर्सन हु इज़ अबव 18 ईयर्स ऑफ एज हैज़ राइट टू वोट इररिस्पेक्टिव ऑफ कास्ट, कलर, स्टेटस, रिलीजन एटसेट्रा। यानी हर वो व्यक्ति जो कि 18 साल से ऊपर, हाँ एज लिमिट हर देश में अलग अलग हो सकता है, हमारे यहाँ 18 ईयर्स है, कहीं 21 है, कहीं 22 है, वो अलग बात है, लेकिन एक जैसा रूल सबके लिए है कि जो भी उस सर्टेन एज लिमिट को पूरा कर लेता है तो उसको बिना किसी कास्ट, कलर या स्टेटस या रिलीजन, किसी भी बंधन के बिना, किसी भी तरह का भेदभाव किए बिना, सबको इक्वल वोटिंग राइट मिला है। ठीक है, फिर आता है रूल ऑफ लॉ एंड रिस्पेक्ट फॉर राइट्स। देखिए बात करते हैं अगर जिम्बाब्वे की, तो जिम्बाब्वे अटेंड इंडिपेंडेंस फ्रॉम वाइट माइनॉरिटी रूल इन 1980, है ना। जिम्बाब्वे को फ्रीडम कब मिला था वाइट माइनॉरिटी से, 1980 में, एंड फ्रॉम देन द कंट्री हैड बीन रूल्ड बाय द पार्टी दैट लेड द फ्रीडम स्ट्रगल वोन बाई जैनो पी एफ। President Mugabe was popular but also used unfair practices in election. देखिए वहाँ पे क्या था, दुर्भाग्य था वहाँ का कि ruled by the party that led to the freedom struggle won by JANU-PF. JANU-PF के under leadership में उसने अपनी freedom की लड़ाई लड़ी थी, लेकिन President Mugabe was popular but also used the unfair practices in election. वहाँ का जो president था Mugabe, वो क्या था, unfair तरीके से उसने इलेक्शंस जीता था, हालांकि वो बहुत पॉपुलर था। देर वॉज अ लॉ दैट लिमिटेड द राइट टू क्रिटिसाइज द प्रेसिडेंट, और वहाँ पे ऐसे रूल रेगुलेशन बहुत लिमिटेड थे या बहुत कम थे, या शायद कह सकते हैं नहीं थे, जिसमें प्रेसिडेंट को क्रिटिसाइज किया जा सके, यानी प्रेसिडेंट मुगावे के खिलाफ आप जिम्बाब्वे में कुछ नहीं बोल सकते थे। टेलीविजन एंड रेडियो वेयर कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट एंड गिव ओनली द रूलिंग पार्टीज वर्जन। अब देखिए मीडिया पे भी पूरी तरीके से कंट्रोल किसका था, जो रूलिंग पार्टी थी उसका, गवर्नमेंट के खिलाफ मीडिया और रेडियो में कुछ भी नहीं दिखाया जाता था। देर वेर इंडिपेंडेंट न्यूज़पेपर बट द गवर्नमेंट हैरास्ड दोज जर्नलिस्ट हु वेंट अगेंस्ट इट एंड सो ऑन। चाइना में भी अभी ऐसा ही है, कोरोना के पीरियड में ऐसा आपको बहुत सुनने को मिला कि चाइना ने अपने जर्नलिस्ट को मरवा दिया, करवा दिया, जिसने कोरोना की न्यूज़ फैलाई। पता नहीं कितना सच है ये तो हम नहीं जानते। खैर देखिए वहाँ पे क्या था, मीडिया को भी फ्रीडम नहीं था, और अगर कोई जर्नलिस्ट रूलिंग गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ बोलता भी था, उसे क्रॉस क्वेश्चन करता भी था, तो उसको हरास किया जाता था, उसको टॉर्चर किया जाता था। नॉट अ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। आपको लगता है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में इस तरीके के रूल्स होने चाहिए? डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट रूल्स विद इन लिमिट्स सेट्स बाय द कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ एंड सिटीजंस राइट। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कैसी होनी चाहिए? इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल राइट सबको मिला होना चाहिए, सिटीजन्स राइट सबको मिले होने चाहिए, संविधान के अकॉर्डिंग चलना चाहिए। हेंस वी कैन कंक्लूड दैट डेमोक्रेसी इज़ अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इन विच रूलर्स इलेक्टेड बाय द पीपल टेक ऑल द मेजर डिसीजंस। अगर हम इसको कंक्लूड करें तो हम ये कह सकते हैं कि डेमोक्रेटिक एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें रूलर्स जो हैं वो लोगों के द्वारा चुने जाएँ, ठीक है, और इलेक्टेड ऑफ इलेक्शंस ऑफर अ चॉइस एंड अ फेयर अपॉर्चुनिटी टू द पीपल टू चेंज द करेंट रूलर्स। इलेक्शन होने से डेमोक्रेसी में क्या होता है, लोगों को ये चॉइस मिलती है कि अगर वो अपने करेंट रूलर से खुश नहीं हैं तो वो दूसरा रूलर जो है वो अपना चुन सकते हैं आफ्टर सर्टेन वर्किंग टेन्योर। दिस चॉइस एंड अपॉर्चुनिटी इज अवेलेबल टू ऑल द पीपल ऑन एन इक्वल बेसिस। ये चॉइस जो थी लोगों को ये इक्वलिटी से मिली थी, कोई कास्ट, क्रीड और इसका चक्कर नहीं था, ये बात डेमोक्रेसी कहती है, मिली थी नहीं, मिलनी चाहिए। द एक्सरसाइज ऑफ दिस चॉइस लीड्स टू अ गवर्नमेंट लिमिटेड बाय बेसिक रूलर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द सिटीजन्स राइट्स। देखिए रूलर्स के ऊपर कुछ अंकुश भी हो, है ना, वो बिल्कुल फ्रीडम उसको ना मिले, लेसेज फेयर वाली बात ज़्यादा ना हो और आर्बिट्री मैनर में वो काम ना कर पाए, साथ में सिटीजन्स के भी कुछ राइट होने चाहिए, ये सारी बातें डेमोक्रेसी कहती है। ठीक है, देखिए अब तक के वीडियो में आपने जो पढ़ा ये मैंने आपको कंक्लूड कर दिया, तो आज के लिए तो इतना ही।
In next video, when we'll meet, what we will discuss in the next video, we'll see the arguments against democracy, यानी हम democracy के demerits क्या हैं ये देखेंगे, और इसके merits क्या हैं, क्या कारण है जिसके कारण democracy को इतना favor किया जा रहा है, उसके पक्ष में बातें की जा रही हैं, इसके बारे में discuss करेंगे. So that's it for today. Stay connected, keep learning, please like, share and subscribe my video. And don't forget to click on the bell icon to get the notification of my upcoming video. So thank you for today. Jai Hind, goodbye.